हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। सो गाइस, आज के जो वीडियो में आपको ब्रदर प्रिंटर का जिसमें पावर सप्लाई नहीं आ रही, अगर आपका प्रिंटर है उसमें पावर नहीं आ रही तो क्या क्या इशू हो सकती है वो इस वीडियो में मिल जाएगा आपको। और जो कार्ड उसमें दो चीज़ होती है, कार्ड या इसका पावर सप्लाई, पर दो ही चीज़ होती है। चेक कैसे करना है सब चीज़ मिल जाएगा। और वीडियो में बने रहना, अगर चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मैं ऐसी वीडियो डालता था अपने चैनल पर। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो भाई यही प्रिंटर है और मैंने इसको पावर ऑन कर रखा है। ठीक है, आप दिखा देता हूँ आपको। पावर और ऑन है, ठीक है, और इसमें कोई पावर नहीं है। तो ये तो भी चेक कर ली मैंने, केबल वगैरह दूसरी चेंज कर ली, तब भी कोई इसमें है नहीं। उसको हम अनडिटरमिन करेंगे क्या इशू होती है इसके अंदर। आज इस वीडियो में कोई DCP-T 500 मॉडल है, इसको हम डिसम्बर करते हैं। सुबह डिसम्बर करने के लिए इसको पूरा खोलते हैं और उससे पहले ये वाला निकाल लेते हैं, ठीक है। और इसके तीनों स्क्रू निकालना है। तीनों स्क्रू निकालने के लिए स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करते हैं हम इसको निकालने के लिए। हम इसका कवर निकाल लेते हैं, ये वाला, तो हाथ से निकल जाएगा। दोनों केबल निकाल देनी है। सारे इतने स्क्रूज हैं इसके, ये भी निकाल देने। ये मैंने ट्रेन निकाली है इसकी, इसको मैंने दिखाया है। सीधा यहाँ से आपको लॉक होता है, ये वाला, वो खोलोगे तो निकल जाएगा, ठीक है। और ये प्रिंटर की कंडीशन बहुत ही ख़राब है, ठीक है। कोई चलो इसको देखते हैं। अब आपको चीज़ बताया था आपको इसके अंदर, जैसे कि अब आपने पावर केबल आपको लगा देनी है, ये वाली, ठीक है। आपको मैं चेक कराया था कि इसका कार्ड ख़राब है या इसका पावर सप्लाई ख़राब है। तो आपको कैसे देखना है, यहाँ पर आपको ये खोलना है, ये पावर केबल ही है, ठीक है। ये नहीं खोलनी है, ठीक है, उनका कोई दिक्कत नहीं। अब आपको वापसी लगानी है, तो उसमें ये शॉर्टिंग करना चाहिए। तो यहाँ पे शॉर्टिंग कर रहा है, तो उसका मतलब इसका ये पावर सप्लाई ओके है। अब हम शॉर्टिंग में लगा कर देखते हैं। Could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control. ये शॉर्टिंग तो कर रहा है इसका। Negativity, man, I'm in moon. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10 आपको आवाज़ आ रही होगी, मैं आपको दिखा रहा था। I attack that shit on tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. I don't give a fuck. ये मैं निकाला, यहाँ पे कैमरा दिख नहीं रहा, पर आपका सोच आप ध्यान में करोगे तो आप आवाज़ आएगी। तो शॉर्टिंग तो हो रही है। यहाँ उसका मदरबोर्ड दूसरा चेक करते हैं खोल के, क्या उसमें निकलता है।
तो भाई इनका दूसरा कार्ड है, एक उसको लगा के देखते हैं, आपको अभी आइडिया देगा कि इसका डिस्प्ले इस पर ठीक है या नहीं। तो देख सकते लाइट ब्लिंक कर रही है, तो ये डिस्प्ले नहीं आ रही। तो डिस्प्ले भी देखते हैं। T300 का मैं कार्ड इसमें डिस्प्ले आके देख रहा हूँ, सिर्फ सेम ही होता है, कुछ ऐसा फर्क नहीं है मॉडल में। तो है देख सकते हैं डिस्प्ले इसमें आ गई है, मतलब इसका पावर सप्लाई ओके है। तो उसका कार्ड है, ये वाला कार्ड नहीं है, ये भी दूसरा ही कार्ड है। तो ये कार्ड है इसका गाइस। तो ये कार्ड नहीं वर्क कर रहा, आपने देखा इसको ऑन कर रहा है। मैं इसको दोबारा लगा के भी दिखाया था आपको। मुझे कोई भी इसमें नहीं आ रहा, तो एक कार्ड खराब है, पावर सप्लाई ठीक है। तो यही था इसका, तो भाई इसका यही था, इसका कार्ड खराब है, बाकी इसका पावर सप्लाई मैंने आपको दिखा दिया। अगर आपको चेक करना है तो शॉर्टिंग चेक कर लेना, अगर तो पावर सप्लाई खराब है। अगर शॉर्टिंग नहीं आ रही, ये वाला पावर सप्लाई उसमें शॉर्टिंग नहीं आ रही, तो आपका पावर सप्लाई खराब है, कार्ड ठीक है। कभी कभार होता है कि दोनों चीज़ खराब होती है, वो आपका बैड लग है। इसमें मैंने आपको दिखा दिया, अगर आपका प्रिंटर में पावर सप्लाई नहीं आ रहा, पावर नहीं आ रहा, तो दो ही रीज़न होते हैं इसके। कार्ड उसका खराब हो सकता है, जो कि मैंने दिखाया, कार्ड इसका खराब हो सकता है ये वाला, या तो इसकी पावर सप्लाई खराब। नेक्स्ट कोई प्रिंटर मेरे पास आता है, पावर सप्लाई रिप्लेस करना है, वो मैं आपको बताऊँ कैसे रिप्लेस करते हैं इस मॉडल के ब्रदर प्रिंटर के। तो वीडियो में बने रहना, तो नेक्स्ट वीडियो में भी डालूंगा पावर सप्लाई चेंज कैसे करते हैं, तो आपको बता सकते हैं। तो इसमें मैं समझा दिया बस आपको। अभी तो मैं कस्टमर से बात करूँ क्योंकि इसका T500 कार्ड है, अवेलेबल नहीं है, तो पूछ लेता हूँ क्या आपका T300 कार्ड है, ये वाला कार्ड ना, तो उसमें वाईफाई नहीं होता, बस यही है। और दोनों में सब चीज़ सेम है, हार्डवेयर सब सेम होता है। तो पूछ लूँगा, अगर वो कम बजट में करना है तो ये कार्ड लगा के उनका चालू करनी है प्रिंटर को। और प्रिंटर की भी काफ़ी सर्विस करनी है, प्रिंटर काफ़ी ख़राब है, बस यही है। तो मैं आपको समझा रही है। तो वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी है तो वीडियो से लाइक करना, चैनल में मुझे सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आज के नेक्स्ट वीडियो में, तो आज इतना ही था। गुड बाय, टेक Year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that